नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल मेक योर लाइफ इजी में। जैसा कि हम जानते हैं कि अभी जो समय चल रहा है यानी महामारी कोरोना का समय, इसमें बुखार या खांसी होना आपके लिए मुसीबत हो सकता है, क्योंकि बुखार और खांसी कोरोना का लक्षण माने जाते हैं। खांसी दो प्रकार की होती है। एक खांसी जिसमें बलगम आता है, कफ होता है। कफ वाली खांसी का वीडियो मैं पहले ही बना चुकी हूँ। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे जरूर देखें। उसमें बहुत ही आसान तरीके से कफ वाली खांसी का घरेलू उपाय बताया गया है। दूसरी खांसी होती है सूखी खांसी। सूखी खांसी और भी ज़्यादा तकलीफदेह होती है, क्योंकि इसमें खांसते खांसते गले में तो दर्द होता ही है, साथ ही पसलियों व पेट में भी दर्द होने लगता है। यह खांसी बदलते मौसम में होती है। बहुत से लोग सूखी खांसी को नज़रअंदाज कर देते हैं, पर यह सही नहीं है। इस पर ध्यान देना जरूरी है, नहीं तो यह आगे जाकर परेशानी पैदा कर सकती है। आज इस वीडियो में मैं इस सूखी खांसी से निजात पाने के लिए एक घरेलू उपाय बताऊंगी। इस उपाय को करने के लिए आपको पीपल या कुछ जगह इसको पीपर या पीपली भी कहा जाता है। यह दो प्रकार की होती है, एक छोटी पीपल, दूसरी बड़ी पीपल, पर इन दोनों की मात्रा में अंतर होता है। यदि आप बड़ी पीपल लेते हैं तो आपको इसकी एक गांठ ही काफ़ी है। यदि आप छोटी पीपल लेते हैं तो आपको इसकी 3 से 4 गांठें लेनी होगी। इस घरेलू उपाय को करने के लिए पीपर की एक गांठ लें, उसको तवे पर पलट पलट कर अच्छी तरह से सेक लें। फिर इसको इमाम दस्ते में बारीक पीस लें। एक कटोरी में इस पिसी हुई पीपर को रखें और उसमें आधा चम्मच शहद डालें। अब इन दोनों चीज़ों को थोड़ी देर तक अच्छे से मिलाएं और सुबह शाम इसका सेवन करें। परंतु इस बात का आपको ध्यान रखना होगा कि जब आप इसका सेवन करते हैं तो उसके 1 घंटे बाद तक आपको पानी नहीं पीना है। अगर आप पानी पीते हैं तो इस नुस्खे का फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप सूखी खांसी से निजात पाना चाहते हैं तो इस नुस्खे को करने के बाद 1 घंटे तक पानी न पिएं। यह सूखी खांसी को मिटाने में बेहद लाभदायक है। मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। आपको इस तरह की और वीडियोस चाहिए तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, ताकि मेरी वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो खुश रहें, स्वस्थ रहें। मिलते हैं अगले वीडियो।